सांगने आप देखिथे आजिकल फोन गुड़िक से मिडरेंज हो फ्लैक्सिबल हो जो मतलब फोन रे 3.5 जैक देखा मिलना था। हाँ टाइप सी पोर्ट तो देखा मिलता है किंतु 3.5 जैक ऑडियो पोर्ट देखा मिलना था। एंड फोन गुड़िक 3.5 जैक न दवा पछरे कौन कारण अच्छी ताको जो जाना चाहती तो ताले वीडियो को स्किप न करी पूरा वाच करंतु जहाद्वारा 3.5 जैक न दवा पछरे कौन कारण आपण पूरा डिटेल जानि परिबे। सो हेलो सामने मोना संदीप मु आपन स्वागत करछु मोर टेक चैनल टेक संदीप ओडिया। सो याको कहबा पूर्व मु आपन प्रथम कहि दोछि मु जो जैक विषय इन्फॉर्मेशन देबी एथिरे किछि कथा कंपनी क्लेम करछि आ किछि कथा मोर ओपिनियन आपन सहित शेयर करबी। वेल प्रथम जानिबा जदि फोन रे 3.5 जैक न थाउछि तो ताले हमर कोन बेनिफिट बे हमर कोन फायदा होइता है। तो प्रथम रीजन टेला जदि फोन रे 3.5 जैक न थाउछि तो ताले फोन टी पूरा स्लिम होइते जहाद्वारा टिके स्टाइलिश म देखा जाता है। सो 3.5 जैक रो साइज टिके बड़ होता है एंड जो भीतर सिस्टम था से 3.5 जो सिस्टम था ताटे मोटा होता है जहाद्वारा फोन टिके मोटा मोटा देखा जाता है। जदि आपण जे फोन रे ऑडियो जैक पोर्ट थिबो एवं जो फोन रे ऑडियो जैक पोर्ट नथिबो सेही फोन दुइटी जे साइड बाय साइड कंपेयर करंती तो ताले जेउथरे नथिबो जो ऑडियो जैक सेटे स्लिम होता है बा स्लिम देखा जाता है एवं जोथरे ऑडियो जैक थिबो ताटे मोटा देखा जाता है। सो आपण नोटिस करथिबे जे फोन टी स्लिम होइथिबो तार कैमरा मॉडल मध्ये टिके बाहर को आ जाता है बा से कैमरा बम टिके बाहर को अधिक बाहर जाता है कारण जो कैमरा सेंसर थे ताटे बड़ होता है एवं स्लिम फोन भीतर साइज रे फुलसे रहि नथा है जहाद्वारा कंपनी को बाध्य होई कैमरा बम को टिके बाहर को काढिया पड़ता है। तो सेम रे प्रोसेस टी ए 3.5 जैक मध्ये होता है। सो ए ऑडियो जैक को बाहर को तो काढा जाय परिबोनी किंतु ए फोन भीतर अधिक जगह कवर कर रखता है एंड फोन रे अन्य कोनसे कंपोनेंट यूज करिया पे प्रॉब्लम होता है तेनु कंपनी माने मध्ये ए फोन टा को स्लिम एंड स्टाइलिश बनया पे ए ऑडियो जैक को काढी दंती बाय ऑडियो जैक को फोन रे प्रोवाइड कर नथंदी। एंड नेक्स्ट हैला से माने गोटे पोर्ट रे से माने ऑल इन वन पोर्ट बनया चाहते जेपर कि फोन गुड करे टाइप सी पोर्ट देते हैं एंड से माने चाहते से गोटे पोर्ट रे सबुजा करिया पे जेपर कि डाटा ट्रांसफरिंग जेपर कि चार्जिंग जेपर कि ऑडियो इनपुट आउटपुट ए सब जिंस गोटे जगह दबा चाहते आ कंपनी ने भाबंती अन्य कोनसे पोर्ट न दे गोटे पोर्ट रे सब काम करन बोली से माने भाबी थांते आ से भाबंती जते अधिक फोन रे स्पेस रहबो सेते अधिक फ्यूचर बढ़िबो बा सेते अधिक फ्यूचर कंपोनेंट भीतर लागिबो लाइक आयर ब्लास्टर डुअल स्पीकर एंड सब कंपोनेंट से स्पेस लगेबा चाहते एंड ताहा मध्ये हम पे बेनिफिट होते। सो नेक्स्ट रीजन हला आपण माने से ईयरफोन जैक रे बा 3.5 जैक रे आपण माने ईयरफोन बा हेडफोन लगे गीत सुन परबे किंतु एतरे बड़ प्रॉब्लम क्रिएट करता है एरो वायर। हां संग माने ए वायर रे बहुत असुविधा क्रिएट होते है जेपर के छंदा छंदे रहि जिबा जेपर को वायर छिड़ जिबा एंड अलगा सब प्रॉब्लम सब होई थाए। तो सेति लोक मान को पसंद लागि नथे ए वायर ईयरफोन तो ताहा मध्ये रीजन होय पारे कंपनी 3.5 जैक हटेबार कारण। एंड नेक्स्ट वन देला वायरलेस ईयरफोन रे भलो ऑडियो आउटपुट मिलता है जदि 3.5 mm जैक सो तुलना करले सेतिर तो भलो आउटपुट मिलता है किंतु जो वायरलेस ब्लूटूथ थिबो सेतिर लेटेस्ट ब्लूटूथ थिबा जो सेतिर भलो आउटपुट मिलता है बा भलो ऑडियो एक्सपीरियंस मिलता है। नेक्स्ट वन देला अनेक लोग कोन कोन देना तांको बैटरी जो लो होची तो ताले सेमाने चार्जिंग बसे ही सेमाने जो गेमिंग करते बा कोनसी गीत सुनते एम सब काम करथांते ताहा करबा ह्यूमन बॉडी पे हार्मफुल होता है। जदि आपण चार्जिंग बसे ए पर काम करंती तो ताले से 3.5 जैक मध्य दे करंट पास होता है जहाद्वारा शॉर्ट सर्किट मध्य होता है। एई परि केस मध्य अनेक सोशल मीडिया देखै मिलछि। तो एही काम को मध्य ध्यान रखि लोक मान को दुईटा काम को न करिया पे एही जैक को ह्यूमन सेफ्टी पे दिया जे नथा है। जदि फोन रे 3.5 जैक नथिबो तो ताले एही सब रीजन दरे हमर फायदा होता है एंड एही परि अनेक सारा रीजन अछि बोले में कथा बा जदि फोन रे 3.5 जैक नथाउछि तो ताले कंपनी कोन बेनिफिट होता है। जदि फोन रे 3.5 जैक नथाउछि तो ताले से फोन रे बिकले ताको अधिक प्रॉफिट होता है। तो कंपनी को तीन प्रकार प्रॉफिट होता है। प्रथम जदि से फोन रे 3.5 जैक नथाउछि तो ताले ताको टिके अधिक स्लिम करी ए जो अधिक डिजाइन करी ताको अधिक दाम रे बिक पारिबे। एंड सेकंड हला से 3.5 जैक न देले फोन रे तार जो कॉस्ट दिबो से 3.5 जैक जो कॉस्ट दिबो ताटे कमी जाता है एंड भीतर जो प्लेट था भीतर जो कंपोनेंट सब लागि था 3.5 जैक रे तार सब खर्च सब बंच जाता है। नेक्स्ट कंपनी केमते प्रॉफिट होता है ताको देखंतु याको जो सहज बुझे पे एटिके एग्जांपल ले जबे जदि कंपनी को 3.5 जैक पोर्ट बा भीतर जे जो कंपोनेंट थाए जदि से सब मटेरियल दाम 50 टका पड़छि तो एटी 70 50 टका मिलने आपण जे बाहर रिप्लेसमेंट करबे जदि ओडे जैक रो तो ताले आपण को 500 700 मिल जो हमें एटी बुझे पे खाली एग्जांपल ले जे 50 टका। तो जदि कंपनी से फोन गुड को 10 मिलियन यूनिट बिक देबे तो से मोबाइल कंपनी ऑडियो जैक न देले अब 500 मिलियन अर्थ 5 टका नै 500 मिलियन अर्थ 50 कोटी टका जदि कंपनी फोन गुड 3.5 जैक न देले ता सेव कर परबो खाली 50 कोटी नो ए माध्यम अनेक सारा पैसा कमांती देखो तुम आगो वीडियो कहूची। एंड सेकंड बेनिफिट कोन ना जदि फोन रे ऑडियो जैक नथिबो तो ताले टाइप सी रो ऑडियो जैक कंपनी काटता है तो से टाइप सी रो ऑडियो जैक को कस्टमर माने किनिया पे बाध्य होंदी एंड कंपनी को ए प्रोडक्ट बिकी लाभ होता है खाली केबल नुए केबल चुड़ा TWS से ईयरफोन नेकबैंड एंड अनेक सारा प्रोडक्ट रो तांकर से यूनिट रे बिकी थांदे ए सब कंपनी प्रोडक्ट रो ए फोन जरिए से माने
ସେଲ କରିଥାନ୍ତି ଏଣ୍ଡ ଏଇ ସବୁ ଇଲେକ୍ଟ୍ରିକାଲ ଡିଭାଇସ ରେ ପ୍ରଚୁର ମାତ୍ରାରେ ଲାଭ ହୋଇଥାଏ। ସୋ ଏଇପରି ସେମାନେ ଫୋନ ସହିତ ସେମାନଙ୍କ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ କମ୍ପୋନେଣ୍ଟ ବା ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଯୋଉ ପ୍ରଡକ୍ଟ ତାହା ସବୁ ସେଲ କରିଥାନ୍ତି। ଓଭରଅଲ କହିବାକୁ ଗଲେ ମେନ୍ ବେନିଫିଟ କମ୍ପାନୀକୁ ମିଳିଥାଏ ଏଣ୍ଡ ଏଇପରି ସେମାନେ ବିଜନେସ କରିଥାନ୍ତି। ସେଥିପାଇଁ ମୋ ହିସାବରେ ସେମାନେ ଏଇ ସବୁ ସେଲ କରିବା ପାଇଁ ସେମାନେ ସେ ଫୋନ ଗୁଡ଼ିକରେ 3.5mm ଜ୍ୟାକ୍ କୁ ହଟେଇ ଦିଅନ୍ତି ବା କାଢି ଦିଅନ୍ତି। ତ କମ୍ପାନୀ ମାନେ 3.5mm ଜ୍ୟାକ୍ ନ ଦେବାର ଏଇ ସବୁ କିଛି କାରଣ ଥିଲା। ତ ଆଶା କରୁଛି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିବ। ଯଦି ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗୁଛି ପ୍ଲିଜ ଲାଇକ୍ କରିନେବେ। ଏମିତି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟିଂ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଆମ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରିନେବେ। ପାଖରେ ବେଲ୍ ଆଇକନ୍ କ୍ଲିକ୍ କରି ଅଲ୍ ସେଟ୍ କରିବେ, ଯାହାଦ୍ୱାରା ଆମ ଲେଟେଷ୍ଟ ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣଙ୍କ ଶୀଘ୍ର ପହଞ୍ଚି ପାରିବ। ତ ରହୁଛି ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।